نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ امیر المؤمنین عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر چل رہا ہے، آج بھی اسی سلسلے میں چند باتیں آپ کے پیش خدمت ہیں۔ میں نے ذکر کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صاحبزادی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا تھا۔ غزوہ بدر کے موقع پر وہ بیمار ہوئیں اور ان کی وفات ہو گئی۔ یہ 2 ہجری کا واقعہ ہے۔ 3 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم کا نکاح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دیا۔ 9 ہجری میں ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وفات پا گئیں۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ غمگین تھے اور آپ کے چہرے پر بہت زیادہ غم کے آثار تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حوصلہ دیا، ہمت بندھائی اور یہ فرمایا لو کانت عندنا ثالثۃ لزوجناکا یا عثمان، اے عثمان اگر میرے تیسری بیٹی بھی ہوتی تو میں اس کا نکاح بھی تم سے کر دیتا۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے چھوٹی تھی، وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں تھی، تو فرمایا اور بھی میرے کوئی بیٹی ہوتی تو میں اسے بھی تمہارے نکاح میں دے دیتا۔ یہ ہے فضیلت سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قربت۔ اسی طرح ایک موقع پر حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک باغ میں تھا، ایک صاحب حاضر ہوئے، انہوں نے اجازت چاہی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افتح لہ وبشرہ بالجنہ، ان کے لیے باغ کا دروازہ کھول دو اور انہیں جنت کی بشارت دے دو۔ آنے والے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ تھوڑی دیر میں پھر دستک ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگی گئی، آپ نے فرمایا افتح لہ وبشرہ بالجنہ، دروازہ کھول دو اور انہیں جنت کی بشارت دے دو۔ تو یہ دوسرے آنے والے امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ اس کے بعد پھر دستک ہوتی ہے،
तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त देते हुए फरमाया, इफ्ताह लहू व बशिरहु बिल जन्ना अला बलवा तुसीबा, दरवाज़ा खोल दो और उन्हें जन्नत की बशारत दे दो और इस बात के लिए भी उनको आगाह कर दो कि वो एक बड़ी आजमाइश में मुब्तला किए जाएंगे। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने दरवाज़ा खोला और हज़रत उस्मान को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात बताई। उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया, हम्द व सना बयान किया और फरमाया, अल्लाहुल मुस्तआन, अल्लाह ताला ही मदद करने वाला है। बुखारी और मुस्लिम में यह हदीस है, इससे हमें कई बातें मालूम होती हैं। एक तो ये कि हज़रत अबू बकर, उमर और उस्मान रदी अल्लाहु अन्हुम, इनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया ही में जन्नत की बशारत दे दी थी। इसी तरह हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रदी अल्लाहु ताला अन्हु के बारे में ये पेशगोई फरमा दी थी कि इन पर एक बड़ी मुसीबत आएगी, एक बड़ी आजमाइश में ये मुब्तला किए जाएंगे। और वो हुआ, वो वाक़िया उनकी खिलाफत के ज़माने में पेश आया जो उनकी शहादत का सबब बना, उसकी तफसील इंशाअल्लाह आइंदा बयान करेंगे। हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर बाग मुआनिदीन और सहाबे कराम के दुश्मन कुछ एतराज़ात करते हैं। उनमें से एक एतराज़ ये भी है कि ग़ज़वे उहद में जो सहाबा मैदान छोड़कर गए थे उनमें उस्मान इब्ने अफ़ान भी थे। ग़ज़वे उहद के बारे में आपने सीरत की किताबों में पढ़ा होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटी सी पहाड़ी पर 50 लोगों को खड़ा किया था और उन्हें ये ताकीद की थी कि कुछ भी हो जाए तुम्हें यहाँ से हटना नहीं है। जंग शुरू हुई और मुसलमानों ने बाजी मार ली, कुफार और मुशरिकीन का लश्कर भागने लगा तो पहाड़ी पर जो 50 लोग खड़े किए गए थे उनमें से भी कुछ लोग माले गनीमत के लिए पहाड़ी छोड़कर चले गए। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत ज़बरदस्त जंगजू इंसान थे, उन्होंने देखा कि पहाड़ी खाली हो गई है तो कुछ लोगों को लेकर उस पहाड़ी पर हमला बोल दिया और उस पहाड़ी पर जो 50 लोग थे उनके अमीर थे हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनको भी शहीद कर दिया गया। और फिर उस रास्ते से दाखिल होकर मुसलमानों पर यकबारगी हमला किया गया। वो हमला इतना ख़तरनाक था कि सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को अंदाज़ा ही नहीं था कि ये क्या हो गया है। ग़ज़वे उहद में जो असबाक हमारे लिए हैं उनमें से एक बड़ा सबक ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी के नतीजे में बहुत बड़ा नुकसान मुसलमानों को हुआ। इसलिए इत्तबाए रसूल, इताअत रसूल और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी ये हम मुसलमानों के लिए लाजिम और ज़रूरी है और इसी में हमारे लिए खैर और भलाई है। हम जितना सुन्नत रसूल से दूर होते जाएंगे उतना ही हम तनज़ुली का शिकार होंगे और उतना ही हम ज़वाल पज़ीर होंगे। इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि ज़िंदगी के तमाम उमूर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की पाबंदी करें। सहाबा के 3 ग्रुप बन गए। एक वो ग्रुप था जो मैदान छोड़कर बाहर निकला, उनमें हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान भी थे। इसी तरह एक वो ग्रोह था
जो मैदान में मौजूद रहा लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फासले पर था, और ये अफवाह भी फैला दी गई थी कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद कर दिए गए हैं। इसके नतीजे में सहाबे किराम के हौसले बड़े पस्त हो गए थे, लेकिन एक जमात सहाबे किराम की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब थी और आपको घेरे हुए थे कि आप पर किसी तरह की कोई आपको तकलीफ़ न पहुँचे। इसके बावजूद भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख्मी हो गए और आपके सर से खून निकला। तो ये ग़ज़वा उहद में हुआ, उसमें जो लोग मैदान छोड़ चुके थे उस ग्रोह में, उस जमात में हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी थे। मुखालिफीन कहते थे उस्मान तो फरार होने वाले लोगों में थे, लेकिन लोगों को ये बात मालूम नहीं, और अगर मालूम भी है तो फिर तजाहुल आरफाना से लोग काम लेते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन मुसलमानों की, उन सहाबा की जिन्होंने मैदान छोड़ा था, इस ख़ता को माफ़ कर दिया। क़ुरान मजीद में सूरह आले इमरान की 155 नंबर की आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नल्लज़ीन तवल्लव मिनकुम यौमल तक़ल जमान इन्नमस्तदल्लहुमुश शैतान ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم والله ان الله غفور حليم। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला फरमाता है कि वो लोग जो उस दिन जब दो जमातें आपस में भिड़ गई थी, पीठ दिखाकर चले गए थे, ये लोग अपने बाज़ कामों की वजह से शैतान के बहकावे में आ गए थे, बिला शुबा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको माफ़ कर दिया है। अल्लाह अकबर। यह है सहाबा किराम की फजीलत और यह है उनका मकाम कि जो लोग मैदान छोड़ गए थे, अल्लाह ताला फरमाता है वलकद अफल्लाहु अन्हुम, अल्लाह ताला ने यकीनन उनको माफ़ कर दिया है। यकीनन के साथ कहा गया है, लकद जब लकद आता है कहीं अरबी जानने वाले इसको जानते हैं समझते हैं, तो वो यकीन के माना में होता है, यकीनन बिला शुबा इसमें कोई शक नहीं, अल्लाह ताला ने उनको माफ़ कर दिया है। और अल्लाह ताला माफ़ फरमाने वाला और बुरदबार है। तो हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर एतराज़ करने वाले क़ुरान मजीद की इस आयत को पढ़ें, जिन लोगों को अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया है उनकी ज़ात पर हमें एतराज़ करने का क्या हक है, जबकि हम बेशुमार गुनाहों को अपने दामन में लिए हुए हैं, हम बेशुमार गुनाहों को अपने साथ लिए हुए हैं, अपने नामाए आमाल में लिखवाए हुए हैं, तो हमें क्या हक़ है उन हजरात पर एतराज़ करने का, उंगली उठाने का, जिनको अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया। मस्जिद नबवी की तौसी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना आने के बाद मस्जिद नबवी की तामीर फरमाई। आहिस्ता आहिस्ता जब मुसलमानों की तादाद बढ़ने लगी तो मस्जिद तंग पड़ गई। जब मस्जिद नमाजियों से पुर हो गई और मस्जिद छोटी पड़ने लगी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया, तिर्मिज़ी में यह हदीस सही तौर पर मौजूद है, मन यश्तरी बुक़अत आली फ़लान फ़यज़ीद हाफ़िल मस्जिद बिख़ैरिल लहू मिन हाफ़िल जन्नत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कौन है जो बराबर की ज़मीन ख़रीद कर मस्जिद को दे दे ताकि मस्जिद की तौसी कर दी जाए और उसको उसके बदले में जन्नत मिल जाए। हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़े और बराबर की ज़मीन ख़रीद कर मस्जिद में शामिल की और मस्जिद नबवी की तौसी हुई। तो मालूम यह हुआ कि सबसे पहली तौसी मस्जिद नबवी की हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कराई थी, उनके पैसों से हुई। इसी तरह बैत रिज़वान का वाक़िया है, 6 हिजरी में
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमरे का इरादा फरमाया और मदीना मुनव्वरा में ऐलान कर दिया कि हम उमरे के लिए जाएंगे। तकरीबन 1400 सहाबा इकराम की जमात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्के मुकर्रमा जाने के लिए तैयार हो गई। सफ़र करते करते हुदैबिया के मकाम पर पहुँचे तो मालूम यह हुआ कि अहले मक्का मक्के में जाने की इजाज़त नहीं दे रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुदैबिया के मकाम पर ही पड़ाव डाल दिया और मक्के वालों से बातचीत करने के लिए मुख्तलिफ लोगों के नाम आए कि हम किसी को अपना सफ़ीर बनाकर भेजें और ये बताएं कि हम उमरे के लिए आए हैं, लड़ने के लिए नहीं आए हैं, जंग के लिए नहीं आए हैं, हथियार भी साथ लेकर नहीं आए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान इब्न अफ्फान रदियल्लाहु ताला अन्हु को अपना सफ़ीर बनाया और ये इसलिए कि उनके ख़ानदान के खासे लोग मक्के में मुकीम थे। ये सोचकर कि उस्मान के ख़ानदान के लोग उनका साथ देंगे, उनकी बात सुनेंगे और हमारे लिए मुमकिन है मक्के में दाखिले का रास्ता हमवार हो जाए। हज़रत उस्मान इब्न अफ्फान रदियल्लाहु ताला अन्हु मक्के मुकर्रमा पहुँचे। कुरैश के लोगों ने उनसे कहा किस लिए आए हो, तो उन्होंने कहा कि मैं उमरे के लिए आया हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उमरे की नीयत से हाजिर हुए हैं, जंग का कोई इरादा नहीं है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत यह है कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है। मक्के वालों ने कहा कि आप उमरा कर लीजिए, आपको इजाज़त। कहा नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बग़ैर उमरा नहीं करूँगा, बातचीत के लिए आया। इधर हुदैबिया के मकाम पर ये अफवाह फैल गई कि उस्मान को मक्के वालों ने कत्ल कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये खबर पहुंची तो आपने बैत का ऐलान किया, लोग बैत करें इस बात की, उस्मान के खून का बदला लेना है, मौत की बैत होनी है। सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हु के खून का बदला लेने के लिए बैत की। इसी को बैत रिदवान कहते हैं। जब सहाबा इकराम बैत कर चुके तो सही बुखारी में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया فقال النبي صلى الله عليه وسلم بيده اليمنى هذه يد عثمان। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सीधा हाथ उठाया और फरमाया ये उस्मान का हाथ है, ये उस्मान का हाथ है। فضرب بها على يده और उसे अपने बाएं हाथ पर मारा, फरमाया ये उस्मान की बैत है। हज़रत उस्मान इब्न अफ्फान रदी अल्लाहु ताला अन्हु के गायबाने में उन्हें बैत रिजवान में शामिल किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और कितनी बड़ी खुशनसीबी की बात है उनके लिए कि अपने दाहिने हाथ को आपने उस्मान का हाथ बताया कि ये हाथ उस्मान का हाथ है और दूसरे हाथ पर हाथ को मारकर फरमाया ये उस्मान की बैत है। ये फजीलत है हज़रत उस्मान रदी अल्लाहु ताला अन्हु की। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया लक़द रदियल्लाहु अनिल मुमिनीन इज़ युबायउनका तहता शजरा। यकीनन बिला शुबा अल्लाह ताला उन लोगों से राज़ी हो गया, उन मोमिनीन से राज़ी हो गया जिन्होंने दरख्त के नीचे बैत की। कुरान मजीद की इस आयत में उन 1400 सहाबे कराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के बारे में ऐलान कर दिया कि ये सब वो लोग हैं जिनसे अल्लाह राज़ी हो गया, जिनसे अल्लाह खुश हो गया है। तो बैत रिदवान में जहाँ 1400 सहाबे कराम की फजीलत है,
उन्हीं में हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फजीलत भी मालूम होती है। और बैत रिज़वान वालों का बड़ा मकाम है। जब सहाबे किराम के कैटेगरीज का को बताया जाता है, मरातिब का जिक्र होता है, तो वहाँ ये बात बयान होती है कि ये लोग बद्र वाले हैं, ये लोग उहद वाले हैं, ये लोग बैत रिज़वान वाले हैं, ये लोग फतह मक्का वाले हैं। इस तरीके से सहाबे किराम के मरातिब और उनके मकाम को बयान किया जाता है। हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बेपनाह सखी इंसान थे। उनकी सखावत का एक वाक़िया तो मैं पिछले जुमे को बयान कर चुका हूँ। एक वाक़िया और है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने खिलाफत में क़हत साली हो गई, बारिश नहीं हो रही थी, फसलें नहीं उग रही थी, मदीने के लोग परेशान थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में लोग हाजिर हुए, ए खलीफतुल मुस्लिमीन, ए अल्लाह के रसूल के खलीफा, मुसलमानों के खलीफा, फसलें नहीं उग रही हैं, गल्ला नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है, बहुत सारी परेशानियों का जिक्र किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, सब्र करो, अल्लाह कोई ना कोई इंतज़ाम करेगा। शाम तक 100 ऊँट गेहूँ से लदे हुए हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आ गए, क्योंकि वो तिजारत करते थे और गल्ले के ताजिर भी थे। तो गल्ले से गेहूँ से लदे हुए 100 ऊँट हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान के यहाँ पहुँच गए। मदीने के ताजिर उनके घर जमा हो गए और उनसे गुजारिश की कि ये गल्ला आप हमारे हाथों बेच दीजिए, फरोख्त कर दीजिए, मदीने में सब बहुत सख्त ज़रूरत। हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, कितना दोगे? लोगों ने कहा 10 का 12 दे देंगे, यानी 10 का माल है तो 12 रुपए दे देंगे, 2 रुपए मुनाफे से। कहा नहीं, मुझे ज़्यादा मिल रहा। फिर किसी ने कहा कि अच्छा हम 10 का 15 दे देंगे। फरमाया कि नहीं, मुझे इससे ज़्यादा मिल रहा है। ताजिरों ने कहा, उस्मान, मदीने में हमारे अलावा तो कोई ताजिर है नहीं, कौन है ऐसा ताजिर जो तुम्हें इससे भी ज़्यादा दे रहा है? हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे इससे भी ज़्यादा दे रहा है। जहाँ एक के बदले 10 गुना मिलता है, एक दिरहम के बदले 10 दिरहम मिलते हैं, एक नेकी के बदले 10 नेकियों का अजर मिलता है, मुझे अल्लाह ताला इससे ज़्यादा दे रहा। और ऐलान किया कि ये पूरा का पूरा 100 ऊँट गल्ला मदीने के फ़करा और मुहताज और गरीबों के लिए वक्फ है। अल्लाह अकबर। ये थे उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सखावत का ये हाल था। वाक़यात तो हदीस और तारीख़ी किताबों में बेशुमार मौजूद हैं। इसी तरह हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जहाँ बहुत मालदार इंसान थे, लेकिन उन पर दुनिया गालिब नहीं थी, और हर साहिब माल के लिए उनकी ज़िंदगी में बहुत सारे नमूने हैं, बहुत सारे असबाब हैं। उन्होंने माल और दौलत के बावजूद कभी दुनिया को अपने ऊपर गालिब नहीं किया, हमेशा अल्लाह ताला का खौफ और उसकी खशियत अपने दिल में रखी। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम हैं हानी, तिर्मिज़ी में रिवायत मौजूद है, वो फरमाते हैं कि जब भी हज़रत उस्मान का गुज़र कब्रिस्तान के करीब से होता था, कब्रों के करीब से गुज़रते थे, तो रोना शुरू कर देते थे और इतना रोते थे कि उनकी दाढ़ी तर हो जाती थी। ये खशियत थी, खौफ था अल्लाह रब्बुल आलमीन का। तो उनसे सवाल किया गया कि आपके सामने जन्नत और जहन्नम का जिक्र होता है, आप उस मौके पर तो इतना नहीं रोते हैं जितना कब्रों के पास से गुज़रते वक्त रोते हैं।
वो हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है इन्नल क़ब्र अव्वल मंज़िल मिन मनाज़िल आखिरा, ये जो कब्र है ये आखरत की मंजिलों में सबसे पहली मंजिल है। इन्नल क़ब्र अव्वल मंज़िल मिन मनारिल आखिरा मिन मनाज़िल आखिरा फ़ैन नजा मिनहु फ़मा बादहु अयसरु मिनहु, जिसने कब्र के अज़ाब से नजात पाली, कब्र के अज़ाब से बच गया, वो यकीनन उसके आगे के मामलात में भी आसानियां पैदा होंगी। और जो कब्र के अज़ाब में मुब्तला कर दिया गया तो उसके लिए बाद के मामलात बहुत सख्त होंगे। अल्लाह ताला हम सबको कब्र के अज़ाब से बचाए। उसके बाद फरमाया वल्लाहि मा रअयतु मंज़रन क़त्तु इल्ला वल क़ब्र अफ़ज़ल मिन्हु, अल्लाह की कसम मैंने जितने मनाज़िर देखे हैं उनमें कब्र का मंज़र सबसे ज़्यादा परेशान कुन है। अमीरुल मोमिनीन उस्मान इब्ने अफ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु ने खुतबा देते हुए फरमाया लोगो तक़वा इख्तियार करो, अल्लाह का तक्वा गनीमत है, सबसे ज़्यादा दाना वो है जो अपने आप को दुरुस्त कर ले, अपने आप को ठीक कर ले, अपनी इसलाह कर ले। मौत के बाद की ज़िंदगी के लिए दुनिया में अपनी इसलाह कर ले, मेहनत कर ले, अल्लाह के नूर से कब्र के लिए रोशनी का सामान कर ले, और इस बात से डरे कि कहीं अल्लाह उसे बसारत के बावजूद यानी रोशनी के बावजूद क़यामत के दिन अंधा उठाए। कुरान मजीद की एक आयत है सूरह ताहा की, जिसका इस खुतबे के आखिरी जुमले में उस आयत का मफहूम है। अल्लाह ताला फरमाता है वमन आरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दनका वनहशुरुहू यौमल क़ियामति अअमा قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى। قیامت کے دن کا منظر اللہ بیان کر رہا ہے، وہ لوگ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کو بھلا دیا ہے، اللہ کے احکام کو بھلا دیا ہے، پسے پشت ڈال دیا ہے، हम उनकी ज़िंदगी तंग कर देंगे, उनकी ज़िंदगी मुख्तलिफ़ मसाइब और परेशानियों से घेर दी जाएगी। वमन अअरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दनका वनहशुरुहू यौमल क़ियामति अअमा, और क़ियामत के दिन उनको अंधा उठाया जाएगा। क़ाल रब्बी लिमा हशरतनी अअमा वक़द कुंतु बसीरा, वो कहेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन की जनाब में कह परवरदिगार मैं तो देखता था, ये क्या हुआ कि मुझे अंधा उठाया गया है। قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى, अल्लाह ताला जवाब देगा कि तुमने जिस तरह हमारी आयात को भुला दिया था, हमारे अहकाम से मुँह मोड़ लिया था, आज हम भी तुम्हें भुलाते हैं। अल्लाह ताला अपनी पनाह में रखी। तो हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान का खुतबा है जिसमें फरमाया कि बसारत न चली जाए ऐसे काम करो, रोशनी होते हुए आंखें होते हुए तुम्हें अंधा न उठाया जाए, तुम्हारी बसारत न चली जाए। इसी तरह हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान के फ़ज़ाइल और मनाक़िब बेशुमार हैं। उलमा ने बड़ी ज़खीम किताबें उनकी हयात व खिदमात पर लिखी हैं। कुरान करीम के साथ उनका बड़ा गहरा ताल्लुक़ था। फरमाया करते थे अगर हमारे दिल पाक साफ हैं तो अल्लाह ताला के कलाम से कभी सैर न होंगे, यानी दिल अगर पाक साफ हैं तो कुरान करीम जितना पढ़ेंगे उतनी ही भूख बढ़ेगी, तिलावत की का उतना ही शौक पैदा होगा, कभी तिलावत से दिल नहीं भरेगा, लेकिन शर्त है कि दिल पाक साफ हो। इसी तरह फरमाया मुझे हरगिज़ गवारा नहीं कि मेरा एक दिन भी ऐसा गुजरे
जिसमें अल्लाह के अहद यानी कुरान करीम को देख न लूँ। और फरमाया, मुझे तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद हैं, भूखों को खाना खिलाना, बेलिबास लोगों को कपड़े पहनाना और कुरान करीम की तिलावत करना। ये कौन फरमा रहे हैं? अमीरुल मोमिनीन उस्मान इब्ने अफ्फान रज़ियल्लाहु अन्हु, कि मुझे तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद हैं, भूखों को खाना खिलाना, बेलिबास लोगों को कपड़े पहनाना और कुरान मजीद की तिलावत करना। अल्लाह ताला हम सबको इन नसीहतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अकुल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहू काना गफ्फारा।